दिस इज़ बी ईटर। इस चिड़िया का नाम बी ईटर है। छोटी होती है और कहते हैं ये हवा में से ही कीड़ों को, बी को पकड़ लेती है। कई चिड़िया एक साथ रहती हैं। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम ऐसे वीडियो बना पाते हैं। ये वीडियो बरेली का है, उत्तर प्रदेश का, और इसमें हम ये दिखाना चाहते हैं कि अपने लोकल एरिया में कितनी सारी बर्ड्स होती हैं। थैंक यू।